सो हेलो नमस्ते सलाम सत श्री अकाल। तो कैसे हो आप लोग। तो आगे आपका भाई फिर से अपनी वीडियो के साथ। आज के वीडियो में हम लोग एक राइड करने वाले हैं, वन स्ट्रेच राइड, जो कि हम लोग यहाँ से जाएंगे अभी त्रिकुट पहाड़। तो 108 या 109 किलोमीटर, भाई लगभग 110 किलोमीटर है यहाँ से। तो यहाँ से अभी हम लोग चलेंगे और आप लोग देखिए कुछ सिनेमैटिक्स रास्ते में जो बनाएंगे और थोड़ा राइडिंग जो व्लॉग में जो राइडिंग का थोड़ा सिनेमैटिक्स रहेगा। और फिर त्रिकुट पहाड़ पहुंच के वहाँ आप लोगों को त्रिकुट पहाड़ दिखाते हैं कि कैसा है क्या है।